Good morning, dear children. Welcome to the class. Today, we will start with a new topic, that is socialist society in Russian Revolution. So, in the last class, we discussed about the civil war in Russia. In this class, we are going to look about what was the structure of society after the revolution of October, right? कि सोसाइटी को किस तरह से बनाया गया था, हम उसके बारे में देखेंगे, right? So, यहाँ पर एक वर्ड है सोशलिस्ट सोसाइटी. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सोशलिस्ट सोसाइटी? यू ऑलरेडी नो अबाउट द मीनिंग ऑफ सोशलिज्म, राइट? सो अकॉर्डिंग ऑन द लाइन ऑफ सोशलिज्म दे मेड अ सोसाइटी, राइट, वेयर द फैसिलिटीज वर शेयर्ड बाय द सोसाइटी, राइट? सो लुक एट इट, कैसे हुआ हम देखते हैं एक एक करके. ओके, सो द फर्स्ट थिंग यू शुड नो that during the time of revolution, all of you know that industries and banks were nationalized, right? जब लेनिन आया था अक्टूबर रिवॉल्यूशन के बाद, तो उन्होंने बैंक और इंडस्ट्री को नेशनलाइज किया था, and it was continued, अभी तक ये चल रहा है. That means bank और इंडस्ट्री अभी nationalized हैं, right? Not only this, they also permitted peasants to cultivate the land that had been socialized. जो लैंड पीजेंट्स ने लिए थे फ्रॉम द बिग लैंड ऑनर, राइट, वो अब तक परमिटेड था कि वो लोग क्या करें, उस पर खेती करें. अभी तक सिर्फ कुछ वैसा ही चल रहा था, राइट? नेक्स्ट, सो ऑल दीज आर द फीचर्स ऑफ सोशलिस्ट सोसाइटी, राइट? यू कैन लुक एट हियर. देन नेक्स्ट, जो गवर्नमेंट थी रशिया की, दे इंट्रोड्यूस्ड अ न्यू सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग. सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग मीन्स the government decided that how we are going to develop in next 5 years. This is called 5 year plan. So government har 5 saal ke liye decide karti thi ki kaun sa sector pe hum kitna dhyan denge, kaun sa hamara sector kya produce karega, kitna produce karega, right? All these things were planned at a central level, theek hai, jo government thi wo decide karti thi. To To increase the production in Russia, all of you know that industry में क्या चाहिए, raw material चाहिए, yes or no? Industry को अगर grow करना है तो हमें क्या चाहिए, raw material चाहिए. तो government ने सभी raw materials के जो prices थे, they were fixed. ये सारे prices को इन्होंने क्या किया था, fix कर दिया था, ताकि industry का growth हो सके. So till now you understood that Russian government, they were mostly focusing on industry because they consider factory as a symbol of socialism. All of you know that the revolution started from the industrial workers, right or not? And this Bolshevik, the party Bolshevik, were totally dependent upon industrial workers, right? ठीक है. So जो यहाँ की government थी, उनका ज्यादा ध्यान कहाँ पर था, industries के ऊपर था. So जो पहला दो 5 year प्लान था, दैट मीन्स इट इज नाउ द टाइम ऑफ 1927 टू 1932 द फर्स्ट 5 year प्लान, एंड 1933 टू 1938 द सेकेंड 5 year प्लान. ये यहां पर क्या हुआ, ग्रोथ हुआ, राइट? क्या ग्रोथ हुआ, वी विल लुक एट अबाउट इट. ठीक है, तो इस समय की मैं बात कर रहा हूं. यहां पर गवर्नमेंट ने क्या किया था, they fixed all the prices of raw materials, right, to promote industrial growth, right? Next, jo unka jo planning tha uski wajah se kya hua, economic growth hua. Not only this, industrial production jo tha unka wo increase ho gaya kafi zyada, approximately 100% in case of iron, coal and steel. Theek hai, to yahan par Russia mein agar aap jaoge to mostly you will find coal and steel, right, as well as oil, right? तो इन सारी चीजों का प्रोडक्शन वहां पर काफी ज्यादा हो गया. Then there were many new cities came to be into being, right? कई सारे नए नए cities वहां पर बनना शुरू हो गई, right? So look at here in the side. This type of factories were there, right? Factories came to be seen as the symbol of socialism. ठीक है, देखो, the smoke from the chimney is the breathing of सोवियत रसिया. ठीक है, तो काफी ये वो लोग काफी इंडस्ट्री को सपोर्ट करते थे. कमिंग टू द नेक्स्ट वन, बट
Do you think that if growth of industry were happening at that time, तो इससे क्या वर्कर्स का कंडीशन ठीक हुआ? हम ये देखेंगे क्या वर्कर का लाइफ कंडीशन ठीक हुआ? नो, बेसिकली बिकॉज ऑफ रैपिड कंस्ट्रक्शन वर्क, काफी ज्यादा काम वहां पर चल रहा था, काम बहुत ज्यादा होने की वजह से वहां के लोगों का जो वर्किंग कंडीशन था दैट वॉज वेरी मच पुअर, राइट? सो यू कैन लुक एट हियर, वन एग्जाम्पल इज गिवेन, राइट, दैट फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ स्टील प्लांट, ठीक है, जो वहां पर स्टील प्लांट्स बनाए जाते थे वो विद इन 3 years बना लिया जाता था। तो इतने कम समय में एक बड़ा सा स्टील प्लांट बनाना, इसकी वजह से क्या होता था, जो वर्कर्स का लाइफ कंडीशन था दैट वाज नॉट वेरी मच गुड। फॉर एग्जांपल, लुक एट हियर, वर्कर्स लिव्ड हार्ड लाइफ्स एंड द रिजल्ट वाज 550 स्टॉपेज ऑफ वर्क इन फर्स्ट ईयर अलोन। ओके, सो बेसिकली देखो वहां पर क्या होता है, काफी ज्यादा ठंड होती है, जो वहां की जो टेम्परेचर है वो बिलो 40 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, राइट? जो वहां के वर्कर्स होते थे लिविंग क्वार्टर में जब वो रहते थे, जब ठंडी का समय होता था, पीपल हैड टू क्लाइम डाउन फ्रॉम द फोर्थ फ्लोर, ठीक है, जो जिसको घर मिला होता था, वर्कर्स को जो क्वार्टर मिले होते थे, जो फोर्थ फ्लोर पे होता था, तो उनको चौथे फ्लोर पर से नीचे उतरना पड़ता था, राइट? एंड they have to go to the toilet at the street, jo sadak par jo toilet hote the wo wahan par jate the, it means that quarters to the that but they don't have toilets in the home, right? Look at here, 1930s mein kis tarah ke dining hall hote the, right? Workers ko ek sath yahan par khana khilaya jata tha, that means the workers were living in city and they were not allowed to go home, right? For rapid construction, they were not allowed to go home. वो हमेशा वहीं सिटी में ही रहते थे, उनके लिए खाना बनता था, वो खाते थे और काम करते थे, right? Okay. Coming to the next one, we will look at about certain basic facilities of Russia. कि रसिया में education कैसा था, right? Women's का क्या हाल था, वो भी हम देखेंगे. Look at here, figure number 15. कुछ बच्चे यहाँ school में पढ़ रहे, right or not? This is the time of 1930s. यहाँ पर देखो एक बच्चा भी है, right? And he is working also. That means जो वहाँ पर education system था, वहाँ पर कुछ बच्चे को education मिल रहा था, कुछ बच्चे को education नहीं मिल रहा था. कई सारे बच्चे काम भी कर रहे थे और कई सारे बच्चे को education भी मिल रहा था, right? Although the schooling system was developed, right? कई सारे स्कूल्स बनाए गए, कई सारे बच्चे के एजुकेशन के लिए अरेंजमेंट किया गया, नॉट ओनली फॉर देम, दे आल्सो अरेंज यूनिवर्सिटीज एंड फॉर वर्कर्स एंड पीजेंट्स आल्सो. पीजेंट्स और वर्कर्स भी अगर पढ़ाई करना चाहते थे तो उनको भी, उनके लिए भी यूनिवर्सिटी का दरवाजा ओपन कर दिया गया था, डोर ओपन कर दिया गया था, राइट? इसके अलावा क्रेचे फैसिलिटीज अवेलेबल थे. टेक एन एग्जाम्पल की कोई एक वुमेन है, राइट, और वुमेन जो है उसको जस्ट अभी 6 महीने का बच्चा है, 1 year का बच्चा है, तो उसके लिए एक अलग से फैसिलिटी होता है जहाँ पर कि बच्चे को वो रख सकती है, वहां पर देखभाल करने के लिए कई सारे और भी यू कैन से मेड हुआ करती थी, राइट, और वो बच्चे को देखती थी, और जो वुमेन होती थी वो काम करने के लिए जाती थी, राइट, कहाँ पर, फैक्ट्री में, राइट और नॉट? सो ये जो फैसिलिटी होता है थोड़ा फैक्ट्री के बगल में ही होता था, जहां पर कि सारे वुमेन्स अपने बच्चे को रख सकती थी, राइट? जो पब्लिक हेल्थ केयर सर्विसेज थे, फॉर एग्जांपल की जो हॉस्पिटल्स थे, जो पब्लिक क्लिनिक्स थे, वो काफी ज्यादा सस्ता कर दिया गया था, ठीक है, दैट पीपल कैन आल्सो, डॉक्टर को वो एकदम आसानी से दिखा सकते थे. लिविंग क्वार्टर वर सेट अप फॉर वर्कर्स, दैट मींस जो लोग रहते थे, वर्कर्स जहां रहते थे उनके लिए वो क्वार्टर भी बनाया गया था. ओके, now look at here, we will talk about one source, ठीक है, dreams and realities, that means एक बच्चा ने एक letter लिखा है, right, Soviet president को, right, उन्होंने क्या लिखा है ध्यान से देखो. Dear grandfather Kalanin, my family is large, ये क्या बोल रही है कि मेरी family जो है काफी ज्यादा large है, there are 4 children, we don't have a father, he died fighting for the workers cause and my mother is alive.
I want to study very much, but I cannot go to school. I had some old boots, but they are completely torn and no one can mend them. My mother is sick. We have no money, no bread, but I want to study very much. There stands before us a task of studying, studying, studying. Right? That is what Vladimir Lenin said. But I have to stop going to school. ठीक है? ये क्या बोल रही है? बच्ची कि I wanted to read, but my family condition is not too good. ठीक है? मेरा family का condition बहुत अच्छा नहीं है. मुझे पैसे earn करने पड़ते हैं. Right? That's why I stopped going to school. We have no relatives. There is no one to help us. So I have to go to work in factory to prevent the family from starving. Dear grandfather, I am 13. I study well and have no bad reports. I am class 5. So look at here. Just I wanted to tell you that in Russia, there are many people. There are many child who are able to study, but there are many child who are working in the factories also, right? Okay. Coming to the next one. Next हमारा है. Look at this picture. This is Stalin, right? Now it is the time of 1927. ठीक है, ये अब कब का समय है? 1927. Approximately 10 year of revolution. So Lenin के बाद जो नया ruler आया, जो नया leader आया, that was Stalin. ये Stalin, he was a very you can say एक अलग तरह का leader था. देखते हैं ये कैसे अलग तरह का leader था, हम देखेंगे. When the time of 1927, during this time, the city of Russia were facing shortage of grains. लोगों को grains नहीं मिल रहे थे. क्यों नहीं मिल रहे थे? Stalin को लगता था कि जो बड़े बड़े पीजेंट्स हैं, जो पीजेंट्स हैं वो क्या कर रहे हैं, ग्रेन्स को होल्ड कर रहे हैं. होल्ड कर रहे हैं मतलब कहीं स्टॉक करके रख रहे हैं. ठीक है, कहीं पर स्टॉक करके रख रहे हैं, इन द होप कि इस ग्रेन का प्राइस इंक्रीज होगा, देन आई विल सेल द ग्रेन्स. राइट? तो ये पीजेंट्स क्या कर रहे हैं, ग्रेन्स को स्टोर कर रहे हैं ताकि इन फ्यूचर जब ग्रेन्स का प्राइस बढ़ेगा देन ही कैन सेल. राइट? So because of that, Stalin ने क्या किया, grains का price fix कर दिया. right? ठीक है, ताकि grain का price और ज्यादा increase ना हो. right? जिससे कि peasants इसको hold ना करें. ठीक है, कई सारे peasants क्यों hold कर रहे थे, क्यों stock कर रहे थे, ताकि price increase हो. तो Stalin ने क्या किया, वो price को ही fix कर दिया कि इससे ज्यादा में grains को बेच नहीं सकते आप. right? तो जैसे ही ऐसा हुआ, the peasants refused to sell their grains. ठीक है, जो peasants थे वो grains को sell करने से refuse कर दिया to the government. government जब भी grains खरीदना चाहती थी, government को बेचने से मना कर दिया. right or not? तो there was a lot of problem. the people of cities were not getting a right amount of food grains. right or not? so in this situation what will happen? In 1928, Stalin sended their members of party, कई सारे members को उन्होंने भेजा, right? To supervise कि किस लोगों ने कितना grains hold करके रखा है, right? So कई सारे party member पूरे country में फैल गए, right? And they were started supervising the different peasants, the different well-off peasants, those peasants who were well-off. Well-to-do peasant, that means जिसके पास एक अच्छा you can say source of income होता था, उसको कुलक्स बोला जाता था. You need to remember this name, कुलक्स, right? So big peasants were called as कुलक्स. This is very important. You need to remember it, right? So party member क्या करते थे, जाते थे, supervise करते थे, right? अलग-अलग village में जाके वो इन कुलक्स को देखते थे कि कहीं ये लोग food grains को store तो नहीं कर रहे हैं. Right, so this type of system were started in Russia, but still the problems were there. उसके बाद भी जो है problem दिख रहा था, लोगों को grains नहीं मिल रहे थे. तो ऐसे situation में government क्या करेगी? Because the food is very much essential part of our life, right? If one is not getting food, it means that it is the basic needs, right or not?
सो इन दिस सिचुएशन स्टालिन ने क्या किया, उन्होंने एक आइडिया लेके आया जिसको बोलता है, बोला जाता है कलेक्टिवाइजेशन। व्हाट इज कलेक्टिवाइजेशन? याद करो 1917 के बाद क्या हुआ, बोल्शेविक्स ने क्या बोला था, दैट ऑल द पीजेंट्स टेक द लैंड फ्रॉम द लैंड ओनर, राइट। तो जितना जो पीजेंट्स थे देवर टेकन द लैंड फ्रॉम लैंड ओनर्स, ठीक है, अलग अलग पीजेंट्स के पास अलग अलग लैंड्स थे, ये बहुत छोटे छोटे लैंड हो गए, राइट और नॉट। एक बड़ा सा लैंड ओनर है, राइट, इनके पास से कई सारे स्मॉल पीजेंट्स ने छोटा छोटा लैंड ले लिया इनसे, राइट। तो ये सारे जो लैंड होल्डिंग है ये क्या है, स्मॉल लैंड होल्डिंग है, यस और नो। तो इन दिस सिचुएशन स्टालिन थॉट दैट वी आर फेसिंग शॉर्टेज ऑफ ग्रेन्स बिकॉज ऑफ दिस स्मॉल लैंड होल्डिंग, राइट। पीजेंस के पास छोटे छोटे लैंड है, इसकी वजह से प्रॉब्लम फेस हो रहा है, राइट right? तो क्यों ना हम ऐसा करें, छोटे छोटे लैंड होने का मतलब है कि कई सारे पीजेंस, क्या देखो यहाँ पर बीच में बंड होता है, इसमें कई सारे बहुत ज्यादा लैंड चला जाता है, ऐसा स्टालिन को लगता था कि लैंड के बीच जो बंड होता है उसकी वजह से काफी ज्यादा लैंड वहां चला जाता है। देन सेकेंड उनको लगता था कि अगर छोटा स्मॉल स्मॉल लैंड है तो जो फार्मर्स हैं वो मॉडर्न टेक्निक यूज नहीं कर सकते क्योंकि पैसे बहुत कम होते हैं स्मॉल पीजेंट्स के पास, दे कैन नॉट इन्वेस्ट मोर मनी, राइट। सो टू इंक्रीज प्रोडक्शन स्टालिन केम विथ वन न्यू प्लान कॉल्ड एज कलेक्टिवाइजेशन। उन्होंने क्या किया, उन्होंने इन सारे स्मॉल लैंड होल्डिंग को पीजेंट से लेना शुरू कर दिया, दैट मींस वापस से गवर्नमेंट लैंड पीजेंट से लेना शुरू कर दी। दे स्टार्टेड कॉन्फिस्केटिंग द लैंड्स फ्रॉम पीजेंट्स, राइट। और उन्होंने क्या किया, इन सारे बंड को हटा दिया, राइट, एंड दे मेड डिफरेंट बिग लैंड, राइट, एंड दिस बिग लैंड वर फॉर्म्ड बाय कलेक्टिव पीपल। दैट मींस उन्होंने क्या कहा कि हम क्या करेंगे, ये जो लैंड है अब ये किसका है, इट इज ऑफ गवर्नमेंट, लैंड गवर्नमेंट का है, और जो भी लोग वहां पर आसपास रह रहे हैं, आसपास के जो विलेज में लोग रह रहे हैं, दे विल डू कलेक्टिव फार्मिंग। कलेक्टिव फार्मिंग का मतलब होता है कि सभी लोग मिलकर इस पर फार्मिंग करेंगे, ये पूरे लैंड पर क्या करेंगे, सभी लोग मिलकर फार्मिंग करेंगे, राइट और नॉट। इस कलेक्टिव फार्मिंग को कुलखोज बोला जाता था, राइट right? ठीक है, हम देखेंगे इसके बारे में। सो क्या हो रहा है यहाँ पर, व्हाट इज हैपनिंग हियर, ऑल द लैंड्स विच वर अर्लियर द प्रॉपर्टी ऑफ स्मॉल फार्मर, नाउ इट इज द प्रॉपर्टी ऑफ गवर्नमेंट, एंड गवर्नमेंट आर प्लानिंग टू कलेक्टिव फार्मिंग, राइट। वो कई सारे फार्मर्स को बुलाते थे, उनको बोलते थे यहाँ पर आप फार्मिंग करो, राइट right? और फार्मिंग करने के बाद जो भी उनका प्रॉफिट होता था या वेजेस होते थे वो गवर्नमेंट उसको देती थी बराबर बराबर डिवाइड करके, राइट। सो डू यू थिंक दैट द स्मॉल फार्मर्स विल एग्री टू दिस प्लान? नो, ऑब्वियसली नॉट। व्हाई? बिकॉज गवर्नमेंट, व्हाट गवर्नमेंट इज डूइंग, गवर्नमेंट इज कॉन्फिस्केटिंग द लैंड ऑफ पीजेंट, वो उनसे छीन रही है लैंड को, राइट और नॉट। सो इस वजह से गवर्नमेंट जो है, जो पीजेंट्स थे, दे वर नॉट इन सपोर्ट ऑफ स्टालिन, राइट, कलेक्टिवाइजेशन के सपोर्ट में नहीं थे, राइट तो क्या, कैसे अपोज कर रहे थे, क्यों अपोज कर रहे थे, वो भी देखते हैं। देखो यहाँ पर किस तरह से पीजेंट्स, ठीक है, इन सभी को एक जगह पर लाया गया है, राइट, टू वर्क ऑन कोलखोज, राइट। देखो यहाँ पर कोलखोज, कलेक्टिव फार्मिंग को क्या कहा जाता था, कोलखोज, राइट। सो ये है पार्टी मेंबर, बोल्शेविक के ये पार्टी मेंबर हैं, ये यहाँ पर कई सारे वुमेन्स हैं, राइट, एंड मेन्स भी हैं, जो वुमेन्स हैं, राइट, दे आर वर्किंग ऑन लार्ज कलेक्टिव फार्म्स, राइट। सो इनको यहाँ पर लाया गया है और इनको काम समझाया जा रहा है, देखो। सो जो भी प्रॉफिट होता था ये कुलखोज से, दैट मीन्स कलेक्टिव फार्म से जो भी प्रॉफिट होता था उनको शेयर कर लिया जाता था, राइट। Those peasants who were opposing it, right? Those peasants who were opposing it, they were punished by the Bolsheviks. तो इसकी वजह से क्या हुआ, कई सारे peasants काफी ज्यादा गुस्से में थे, right?
क्यों गुस्से में क्यों थे? सिंपल सी बात है कि कोई भी किसी के पास लैंड है तो वो गवर्नमेंट ले ले रही है, राइट? कोई लाइव स्टॉक है जैसे बफेलो है, कॉ है, ऑक्स है, ये भी गवर्नमेंट ले ले रही है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा? जो लोग थे उन्होंने क्या करना शुरू किया, अपने कैटल को ही मारना शुरू कर दिया, मारना शुरू कर दिया या बेचना शुरू कर दिया, यू कैन से देवर स्टार्टेड ईटिंग मीट। ठीक है, जो कैटल्स होते थे उसको मार देते थे और मीट बना के खा लेते थे। दे डोंट वॉन्ट टू गिव द कैटल टू द गवर्नमेंट, राइट? सो लुक एट हियर, बिटवीन 1929 टू 1931 द नंबर ऑफ कैटल फेल बाय 1/3। दैट मीन्स 33% कैटल वर किल्ड, राइट, या फिर सोल्ड टू सम अदर प्लेसेस। ठीक है, इस तरह की चीजें वहां पर रसिया में होने लगी, राइट? सो जो भी कलेक्टिवाइजेशन को रेसिस्ट करता था उनको पनिश किया जाता था, कई सारे को डिपोर्ट कर दिया जाता था दूसरे कंट्री में, एक्साइल्ड कर दिया जाता था। क्या मतलब होता है डिपोर्ट और एक्साइल्ड का? लुक एट हियर, डिपोर्ट का मतलब होता है इफ समबडी इज फोर्सिबली रिमूव्ड फ्रॉम वंस ओन कंट्री। ठीक है, आपको अगर किसी को किसी कंट्री से बाहर निकाल दिया जाए अपने ही कंट्री से तो उसको डिपोर्ट कहा जाता है। एक्साइल्ड का मतलब होता है किसी दूसरे को, देन सॉरी, किसी को कंट्री में आने से मना करना, राइट? कि कोई पहले से बाहर है उसको कंट्री में आने से मना करना, उसको फोर्स करना कि आप बाहर ही रहो। सो पीजेंट्स जो थे, उनका क्या मानना था कि वी आर नॉट अगेंस्ट सोशलिज्म बट वी आर अगेंस्ट दिस कलेक्टिवाइजेशन। ठीक है, सोशलिज्म के खिलाफ हम लोग नहीं है, राइट? सभी को प्रॉपर्टी बांट दिया जाए बराबर बराबर, दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम, बट द लैंड शुड नॉट कॉन्फिस्केटेड बाय द गवर्नमेंट, राइट? ये इनका डिमांड था। सो क्यों नहीं काम करना चाहते थे ये कलेक्टिव फार्मिंग में? क्योंकि कुछ लोग अपने आप को इंडिपेंडेंट रखना चाहते थे, दे वॉन्ट टू डू इंडिपेंडेंट कल्टिवेशन, राइट? ठीक है, इसके अलावा दूसरी बात यह भी है कि कुछ लोग, स्टालिन की गवर्नमेंट ने कुछ लोगों को इंडिपेंडेंट कल्टीवेशन करने का परमिशन दिया था, लेकिन उनको ट्रीट किया जाता था अनसिंपैथेटिकली। दैट मींस कि अगर किसी कोई अगर कलेक्टिव फार्मिंग नहीं करता था, टेक एन एग्जांपल कि कोई पीजेंट्स अगर कलेक्टिव फार्मिंग नहीं करता था, तो ऐसे सिचुएशन में वो लोग क्या करते थे, स्टालिन की गवर्नमेंट उस पर काफी ज्यादा टैक्स लगा दिया करते थे उनके प्रोडक्शन पे। सो दिस टाइप ऑफ थिंग्स वर हैपनिंग एट दैट टाइम। सो कलेक्टिवाइजेशन से क्या प्रोडक्शन बढ़ा, ऑब्वियसली प्रोडक्शन बढ़ा, लेकिन तुरंत नहीं बढ़ा, राइट? इट्स टेक टाइम, राइट? सो ड्यूरिंग दिस टाइम 1930 टू 1933 एक काफी ज्यादा डिवास्टेटिंग फेमाइन आया कहाँ पर, रशिया में, जिसमें कि 4 मिलियन पीपल मर गए, लोगों को ग्रेन नहीं मिल रहा था, राइट? सो दिस हैपेंड ड्यूरिंग दैट टाइम, ओके। सो कमिंग टू द अपोजिशन ऑफ कलेक्टिवाइजेशन, ठीक है, हम देखेंगे कि लोग अपोजिशन क्या क्या कर रहे थे। ऑलरेडी हमने कुछ पॉइंट्स देखे, वी विल लुक एट अबाउट सम मोर पॉइंट्स, राइट? मेनी विद इन द पार्टी क्रिटिसाइज्ड द कंफ्यूजन इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन अंडर प्लांड इकोनॉमी एंड द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ कलेक्टिवाइजेशन। जो बोल्सेविक्स थे, बोल्सेविक्स के पार्टी में ही कुछ ऐसे मेंबर्स थे, दे वर नॉट लाइक द आइडिया ऑफ सेंट्रलाइज्ड प्लान, राइट? कि सेंट्रल गवर्नमेंट प्लान करे कि कितना क्या प्रोड्यूस किया जाए। ठीक है, वो चाहते थे कि लोग डिसाइड करें कि क्या प्रोड्यूस किया जाए, राइट? ठीक है, दे वर ऑल्सो अपोजिंग द प्रोग्राम ऑफ कलेक्टिवाइजेशन। वाई? क्योंकि इससे कई सारे लोगों को परेशानी हो रही थी, यू नो क्या कॉन्सिक्वेंसेस थे, आपने देखा किस तरह से कैटल को मार दिया गया। ठीक है, द पीपल वर नॉट एग्री टू वर्क, राइट? सो जो लोग इनको अपोज कर रहे थे, इवन द पार्टी मेंबर ऑल्सो, बोल्सेविक के जो पार्टी मेंबर थे वो भी अगर कोई अपोज कर रहे थे, द स्टालिन चार्ज देम ऑन कॉन्स्पिरेसी अगेंस्ट सोशलिज्म। उन्होंने उनको क्या चार्ज किया, उनके ऊपर कई सारे चार्जेस लगाए और उनको जेल में डाल दिया। ठीक है, लगभग 2 मिलियन पीपल वर इन जेल एट द टाइम ऑफ 1939। ठीक है, 2 मिलियन पीपल, दैट मीन्स 20 लाख पीपल वर इन जेल, थिंक अबाउट इट, राइट? इन सभी को क्या किया गया था, इनके ऊपर चार्ज लगाए गए थे, राइट? कि
ये लोग सोशलिज्म के खिलाफ हैं या स्टालिन के कलेक्टिवाइजेशन प्रोग्राम के खिलाफ हैं, राइट। सो ये जो लोग थे 2 मिलियन पीपल, दे ऑल वर मोस्ट ऑफ देम वर इनोसेंट ऑफ क्राइम, राइट। लेकिन कोई उसके बारे में कुछ बात नहीं करता था, ठीक है। इसके अलावा कई सारे लोगों को फॉल्स कन्फेशन करने के लिए ये लोग क्या करते थे, प्रेशर देते थे। दैट मीन्स पुलिस जो होती थी उनको पिटाई करती थी और बोलती थी कि कन्फेश करो कि यस यू आर अगेंस्ट कलेक्टिवाइजेशन प्रोग्राम और वट एवर यू आर डूइंग सम क्राइम, आपने कुछ क्राइम किया है, ऐसा कह के वो लोग क्या करते थे, उनको टॉर्चर करते थे, उसको एग्जीक्यूट करते थे, उनको फांसी लगा देते थे, राइट। सो दिस ऑल दीज थिंग्स वर हैपनिंग इन द रशिया एट दैट टाइम। So I hope you understood what was collectivization, right? Last में देखो यहाँ पर एक सोर्स है, box है, right? इसमें क्या लिखा हुआ है, इसमें ये लिखा हुआ है कि किस तरह से peasants, right? They were very much in anger against the government and there were many mass insurrection happened. That means peasants क्या करते थे, mass number में क्या करते थे, कई जगह पर जो पार्टी मेंबर्स होते थे उनकी पिटाई कर देते थे, राइट। ठीक है, जो लोअर रैंक जो पार्टी के मेंबर्स होते थे, जो लोअर रैंक के मेंबर्स होते थे, देवर वो काफी ज्यादा क्या कह सकते हैं हम कि काफी ज्यादा जुल्म करते थे, किनके ऊपर, पीजेंट्स के ऊपर, राइट। वो लोग उनके ऊपर उनका जो लैंड होता था वो कॉन्फिस्केट कर लेते। देखो एक यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है कि The greater part of the peasants instruction were linked with outright demands of return of collective stocks of grains, livestock and tools. So, ज्यादातर जो peasants instruction करते थे, जो you can say कि उनके खिलाफ कुछ against कुछ strike करते थे, वो ज्यादातर उनका demand क्या होता था कि जो grain हमसे लिए गए हैं वो वापस हमें लौटा दिया जाए, जो livestock हमसे लिए वो वापस लौटा दिया जाए, जो tools हमारे थे हमसे ले लिए गए वो हमें वापस लौटा दिया जाए, राइट। सो देखो 25,000 वर अरेस्टेड 1 फरवरी एंड 15 मार्च, मतलब 1 से 1.5 महीने के अंदर 25,000 हैज बीन अरेस्टेड। 656 मेंबर्स वर एग्जीक्यूटेड, है ना। सो दीज आर द सम डेटास थ्रू विच यू कैन अंडरस्टैंड दैट हाउ मच प्रॉब्लम्स दे वर फेसिंग ड्यूरिंग दैट टाइम, राइट। सो दिस वॉज द program of collectivization. Today we read about two things. The first one is socialist society of Russia. कि रसिया में किस तरह से socialism को लाया गया, right? लोगों को किस तरह से basic facility provide करी गई. Second we read about the Stalin and its program of collectivization. Okay. Thank you. Have a nice day. We will discuss in next lecture.